जेंटलमैन हो गया और उनके साथ टू जेंटलमैन एंड ऑफ कोर्स देयर टीम्स दे बिलीव्ड इन दिस दे बिलीव्ड इन दिस और उस बिलीव के लिए जोरदार तालियां फॉर मिस्टर भूषण कुमार एंड मिस्टर निखिल अडवाणी लेडीज एंड जेंटलमैन. And now introducing this gorgeous light. Thank you so much. And now introducing this gorgeous lady, ladies and gentlemen, जिनकी खूबसूरती की जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है. एक और डायलॉग में चिपका सकती हूँ यहाँ पे. Give it up for Aisha Sharma, one of the most popular actresses in Marathi cinema. अभी राजी में भी उनके जलवे हमने देखे हैं. एंड मैं कह रहा था ये यहाँ पे आई हैं, वो होस्ट भी बड़ा अच्छा कर लेती हैं, बहुत कमाल की हैं. गिव इट अप फॉर अमृता खानविलकर लेडीज एंड जेंटलमैन. एक्टिंग की बात करें तो आई थिंक ए टू जी इनके अंदर बसा हुआ है. ही इज वन ऑफ द बेस्टेस्ट एक्टर्स ऑफ द इंडस्ट्री. गिव इट अप फॉर मिस्टर मनोज वाजपेयी. तुम्हारी यहाँ तालियां बजती है यार. And now, you know, riding high on the success of his last release, जिसका हमने यहाँ पे लॉन्च किया था, एंड बहुत ही कम समय पे लोगों के दिलों पे इतनी बड़ी छाप छोड़ गया. वर्ड ऑफ माउथ इज द वर्ड जब ऐसे एक्टर्स काम करते हैं और दिल से काम करते हैं. गिव इट अप फॉर हमारे अपने जॉन अब्राहम. One of the most chilled out actors, ladies and gentlemen, one of the most hardworking people in the industry. All the chappies and puppies. So yeah, we'll start with the producers. Bhushan sir, सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे सत्यमेव जयते, you know, ऐसा अपनी life में ये philosophy कितना अपनाते हैं, because सच्चे मन से काम करते हैं और result की परवाह नहीं करते कुछ ऐसा. एक्चुअली वेन एवर यू आर वर्किंग, आपको सच्चे मन से ही काम करना चाहिए, तभी यू विल गेट द अचीवमेंट विच यू आर लुकिंग फॉर. तो और ये टाइटल भी उसी चीज़ को मतलब बयान करता है कि इट्स अ वेरी ट्रू फिल्म. मतलब सत्यमेव जयते जिस तरीके से इसमें टाइटल, जब मैंने स्क्रिप्ट सुनी थी तो दे हैड टाइटल इन माइंड, कुछ ऑप्शन थे, लेकिन ये टाइटल was when they told me, to maine kaha ye title is apt for this film, and then we got this title thanks to Mr. Amir Khan production for giving us this title. So it's bahut maine rakhta hai actually ye title. Right, Nikhil sir, this one's for you know, collaborating, partnering with T series one more time, aur itni sari speculation pehle se hai, curiosity hai ki ye ek baar wapas se dhamaka karegi. What do you have to say on this partnership? Hello, yeah, no, I just want to say that I'm very fortunate. I have known Bhushan ji and his family for the last 2005-2006 when we started working on Salaamish together. And this is a tough film to make, I mean, primarily because it's Milap is there, I am there, and for us to get the film off going was a little difficult. But I made one phone call to Mr. Bhushan Kumar, and I told him, sir, ye picture banani hai. He said, okay, let's start. You know, so I owe Bhushan ji a lot. I owe Bhushan ji a lot for supporting ME Entertainment, for being the kind of person that he is. Everything. I mean, the way when he decided that the music of this film needs to be this, the kind of music that you've seen in the film. Dilbar. We have a great song by Rochak called Paniosa. We have another superb song by called Tajdar Haram. I mean, he's done things which I didn't even know. Atif Asanga song. I didn't know Atif Asanga song till Bhushan ji sent me the track, and he said, Atif ne gana gaya. I said, when did he say? He said, maine karwa liya. You know, so even when Milap made us hear the script, John, myself, Manoj, all of us, it was out and out drama, right? It was an out and out drama, and Bhushan ji called me and said, "Yaar, isme action dalna hi chahiye." And he just, I'm not going to tell everybody, but increase the budget. And he said, "Action dalo, isme action dal do." So I'm very very glad that. And the result is for us to see, and humne bahut pasand kiya. Taaliyan bajao yaar, come on, one more time, ladies and gentlemen. So Satyadeep Jayate, coming to the director, the captain of the ship. Sir, writing ki agar baat kare, jo dialogues aise dhansu wale likh dete ho. मैंने यही बात करी है लोगों से, कह रहे यार इसकी पर्सनालिटी से बड़े हट के होते हैं कई बार. सो हाउ डू यू मैनेज ऑल दैट यार, ऑल दैट ऐसा ये पंचेस आ रहे हैं और असली लिटिल पंचेस आ रहे हैं. वी आस्क हिम दिस क्वेश्चन एवरी डे वी आस्क हिम, भाई यार ज्यादा हो गया यार, कम द 56 इंच का जिगरा, यू नो, उतनी सी गोली. एंड प्लीज टेल अस समथिंग अबाउट द डायलॉग्स एंड ऑफ कोर्स द डायरेक्शन. वेल
वेल टिल टुडे आज तक मेरे पास बाजी जीतने से डायलॉग बाजी थी. ये इस बार निखिल भूषण सर, जॉन, मनोज सर, आयशा, मोनिशा मैम, मधु मैम, एमए ने मुझे मौका दिया कि डायलॉग बाजी के साथ थोड़ी एक्शन बाजी भी कर लूँ इस फिल्म में. और आई वॉन्ट टू थैंक अ फ्यू पीपल. मैं हमेशा कहता हूँ जॉन और मनोज सर ने अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी चैरिटी फिलैंथ्रोफी कर ली है ये पिक्चर के लिए. आप बोल के उन्होंने मुझे मौका दिया, मेरी स्क्रिप्ट को मौका दिया, मेरी फिल्म में एक्टिंग करने के लिए राजी हुए. राजी से थैंक यू अमृता ऑल्सो एंड आयशा एंड भूषण सर एंड एंटायर टी सीरीज फॉर सपोर्टिंग. बट निखिल अडवाणी, मोनिशा अडवाणी, मधु भोजवानी एंड द टीम ऑफ एम ए, दे आर माई फैमिली. The first person who heard this script ever was Monisha Advani, and Monisha Advani, without even asking her brother, said, "मेरे picture produce कर रही हूँ." Nikhil is अभी तक ऐसे खड़ा है कि बहन का प्यार मतलब महंगा ना पड़ जाए. लेकिन सत्यमेव जयते is because and also few people like Meenakshi, who is John's manager, Sayukta चावला जो नीरजा और परमानु की सुपर हिट राइटर है, उन्होंने बहुत साथ दिया. आई एम रियली ग्रेटफुल टू ऑल ऑफ देम. ही शेयरिंग द ब्लेम विद यू संयुक्ता. आफ्टर इज्जत की रोटी, दिस इज ईमानदारी का पराठा. ऑलराइट, दिस वन्स फॉर द एक्ट्रेसेस ओवर हियर, द गॉर्जियस लेडीज. यू नो, ऐसे स्टॉलवर्ड्स के साथ और ऐसे सुपर डुपर हिट स्टार्स के साथ जब अपनी जगह बनाना होता है, सो हाउ डिफिकल्ट इज दैट? अमृता एंड आयशा, ये साल मेरे लिए काफ़ी पेट्रियोटिक रहा है. राजी, उसके बाद सत्यमेव जयते. और मैं बस यही कहना चाहूँगी कि इन सभी लोगों के साथ काम करके बहुत मज़ा तो आया, लेकिन इट बिकम्स अ लाइफ एक्सपीरियंस, लर्निंग एंड अनलर्निंग अ लॉट ऑफ थिंग्स. सो फॉर मी इट वॉज अ जॉय राइड. और जैसे कि मिलाप के बारे में मैं कहूँगी, वैसे आपको काफ़ी सारे पंचेस दिख रहे हैं, लेकिन ही इज़ द मोस्ट स्वीटेस्ट हगेबल गाय दैट यू कैन एवर मीट, आई थिंक. Do all of that, so I think I was really lucky to have the best team. Wow. My actors were the nicest that they can be to someone who was like, with John, I would always be like, John, where am I supposed to look? Aisha, there. Okay, great. Done, sorted. It was just a breeze. So I had a great time making the film, and so I think then it becomes easy. You're not worried about whether you're going to leave a mark or not. And congratulations on this great debut, yeah. We just saw you on the big screen. All right, Manoj sir and John, aap dono ke liye ek hi sawal hai. You guys go a long way, yeah. Aisa saath mein badi sari filmein kari hain. So what do you have to say? Ye chemistry tab se leke ab tak kitna change hui ya kitna kya? Thoda sa controversial sa kuch do. I'll just say one thing. That, you know, when you're sharing the screen with Manoj Bajpai, he's an institution. In acting, he's really... And his niceness is his humility. He's very easy, but I think he's, if not, then one of the greatest actors we have in Hindi cinema. And I think he's absolutely fantastic. And just sharing screen time with him is very, very special. So, for people like me, it's like watching a film when you're watching Manoj Bajpai. That's a huge compliment, I would say. But you deserve every bit of it, Manoj sir. What do you have to say on your experience on the screen? अच्छा, मैं हिंदी में बोलूँगा नहीं तो काफ़ी लोग ट्रोल करेंगे कि बिहार का होकर हिंदी में बात नहीं करता. बहुत ज़्यादा होता है मेरे साथ में ये. नहीं साहब, पहली बात तो ये कि जॉन से शुरुआत करें तो जॉन के साथ आपने जाहिर सी बात है बड़ी सही बात की कि इसके पहले भी हम काम कर चुके हैं और वो अनुभव बहुत ही बढ़िया रहा था. जॉन अब्राहम के साथ में जो सबसे अच्छी चीज़ मुझे ये लगती है कि एक लाइन है, सफलता अंत नहीं होता है और असफलता अंत नहीं होता है. तो ये मान करके, ये विचार रख के चलने वाले आदमी हैं, जो कि बड़े कम लोग हैं, क्योंकि यहाँ पे फ्राइडे टू फ्राइडे लोगों के विचार बदलते रहते हैं, फ्राइडे टू फ्राइडे एटीट्यूड चेंज होते रहते हैं, लेकिन जॉन अब्राहम वही रहता है. ये एक कमाल की बात है जॉन अब्राहम की. एंड दैट इज़ वाई हीज कम सो फार, एंड दैट इज़ वाई हीज अचीव्ड व्हाटएवर हीज अचीव्ड टिल नाउ. सो सो
सो आई ऑल्सो जब इस पूरी दुनिया में जहाँ पे नेपोटिज्म की बात हम लोग करते हैं, वहाँ एक आदमी है जो बाहर से बाहर बैठ करके पूरे अपना काम करता जा रहा है और लगातार सफल फिल्मों का हिस्सा होता जा रहा है। बट थैंक यू वेरी मच जॉन, मुझे हमेशा लगता है कि नाइसिटी और हार्डवर्क जो है कभी भी खाली नहीं जाती, इसका जीता जागता उदाहरण जॉन अब्राहम है। और आशा वेलकम टू द वुड्स, ये डेब्यू कर रही हैं, इनकी शुरुआत है, तो आप जितने भी पत्रकार बंधु हैं अगर आपकी तरफ से ताली होगी तो बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि बड़ी डिफिकल्ट दुनिया है आपको भी पता है। भूषण जी आपको मैं बहुत बाद में जाना, लेकिन आपके पिताजी से आशीर्वाद हमें मिला है और मिलता रहा है पहले जब थे वो, भगवान उनकी आत्मा को शांति दे, और तब से जो है आप लोगों के साथ में संबंध रहा, आपके साथ में उतना नहीं रहा जितना कि किशन जी के साथ रहा आपके पिताजी के जाने के बाद, और इसके आप इस फिल्म में आए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपका विश्वास आपका सहयोग हमें मिला। निखिल को मैं 23 साल से जानता हूँ, 23 साल पहले ये सुधीर मिश्रा जी का असिस्टेंट हुआ करता था, तब से मैं काम मांग रहा था और अब 23 साल के बाद जाके काम दिया इसने मुझे। सो थैंक यू निखिल, थैंक यू वेरी मच, यू आर नॉट ओनली अ ग्रेट प्रोफेशनल बट ऑल्सो अ ग्रेट फ्रेंड, एंड आई ऑलवेज चेरिश द मेमरीज of those struggling days. Amrita Khan Milkar, अभी ये इनसे बड़ा अभी एसोसिएशन हुआ, इनके हस्बैंड जो हैं हमारे को प्रोड्यूसर हैं, मेरी अगली जो फिल्म आ रही है गली गुलियाँ, तो उस उनके द्वारा उसके उनके जरिए जो है इनसे जान पहचान हुई, एंड जस्ट सो हैपन दैट यू नो शी इज़ प्लेइंग माई वाइफ इन दिस फिल्म। जाहिर सी बात है कि इनके हस्बैंड बहुत खुश नहीं है इस बात को, बट इन्होंने बहुत अच्छा काम किया है और जानी मानी अदाकारा हैं मराठी फिल्मों की। अब मिलाप जवेरी के बारे में सिर्फ इतना कहूँगा, शूटआउट बलाला में इन्होंने मेरे लिए डायलॉग्स लिखे थे बड़े अच्छे अच्छे, और जब भी मैं जाता हूँ बाहर में तो कुछ एक डायलॉग्स मुझे जो है कॉलेजेस वगैरह जाता हूँ तो मैं अपनी पर्ची रखता हूँ हमेशा, क्योंकि मुझे अपने डायलॉग्स याद नहीं रहते हैं, तो राजनीति के डायलॉग्स रखता हूँ, गैंग्स ऑफ वासेपुर का डायलॉग रखता हूँ, सत्या के रखता हूँ, उसमें शूटआउट बलाला का डायलॉग तो ज़रूरी रखना पड़ता है मुझे, क्योंकि इनके डायलॉग की वजह से जो है मुझे कितनी बार जो है मेरी मतलब बदनामी हुई है कि मुझे डायलॉग याद नहीं। वो डायलॉग था क्या, क्या डायलॉग था, मैं जॉन को ही बोलता हूँ, बादशाह की गली में आके उसका पता नहीं पूछते, गुलामों के झुके ही बस्तर खुद ब खुद रास्ता बता देते मैंने इनको कहा था कि यार भैया तुम क्या मतलब श्योर हो कि तुम मुझे चाहते हो, क्योंकि यार मैं इस तरह की फिल्मों के लिए जाना नहीं चाहता हूँ। इन्होंने कहा कि नहीं भैया मुझे आप ही चाहिए, आपने शूट आउट बढ़ाला में जिस तरह से बोला था मुझे आप ही चाहिए, बट थैंक यू मिला, थैंक यू वेरी मच, यू नो इन द स्पेस ऑफ मेन स्ट्रीम सिनेमा व्हेन आई गेट दीज काइंड ऑफ फिल्म्स फ्रॉम मिलाप एंड निखिल आई फील दैट आई नो आई एम नीडेड इन दिस इंडस्ट्री, नहीं तो आई एम ऑलवेज वर्किंग ऑन द फ्रिंज, यू नो आई एम नॉट पार्ट ऑफ द सो कॉल्ड मेन स्ट्रीम सिनेमा, but whenever these kinds of offer come I always feel welcomed, I feel that you know somewhere they are trying to make me part of it, so thank you very much both of you, and John Abraham it was again great working with you lots of laughter, lots of love and thank you all jo aap sab log yahan pe aaye hain, bahut bahut dhanyawad aapka, is tarah ke event hamesha hote rehte hain, har din hote rehte hain, लेकिन उसके बावजूद जब इतनी बड़ी गैदरिंग आप सामने देखते हो तो सर आपके सामने हमेशा झुक जाता है। थैंक यू मनोज सर, थैंक यू सो मच फॉर दैट, एंड यस वी टेक योर क्वेश्चंस, बट बिफोर दैट एक क्विक फोटो ऑप हो जाए, और उसके लिए आई लाइक टू इनवाइट ऑन स्टेज टू वेरी इंपॉर्टेंट पीपल, फर्स्ट ऑफ ऑल प्रेसिडेंट मार्केटिंग मीडिया एंड पब्लिशिंग मिस्टर विनोद भानुशाली फ्रॉम टी सीरीज लेडीज एंड जेंटलमैन, एंड सीनियर वीपी फिल्म्स मिस्टर शिव चनाना, उनके लिए भी जोरदार तालियां हो जाए, कम ऑन मेक सम नॉइस फॉर देम, या दे आल्सो वेरी इंपॉर्टेंट, ये फोटो दे रहा है कर ले, एंड नाउ या वी विल हैव अ क्विक फोटो अप और उसके बाद वी विल इंशा एंड विल लाइक टू यस ऑफ कोर्स। I think this is a unfiltered hardcore commercial film, we're very clear we've gone out to make a commercial film, we spoke about it, we this film has everything in it, it's a full plate, you can enjoy everything, and speaking about
The Captain America part, that door was very heavy. Okay, Bhushan sir, आपसे सवाल है. So TCS have ventured into many content-driven films and many awards. You have won many awards, including IFA. So as a producer, do you feel more responsible? What's your take on that? See, obviously you have to be responsible to your audience and you have to give them good cinema which they can enjoy because they spend so much money on it. So we always try to get the content right and mix it with great music to entertain the audience. And in this film also we are doing the same. It's a good content, great content with action. Like John just said, it's a full plate which has music, which has action, which has drama. So we are very, very excited and positive about this film. John, here, this side only. How are you? अच्छा मेरी छाती फूल गई थी जब आपने बोला कि मार मार. Tell me something about that dialogue. And really, it is very good for women, you know. Yeah, I think. See, when you're making a film, at the end of the day, your character has to be काफी relatable होना चाहिए, even with women. और ये आई थिंक मिलाप का ऑन द स्पॉट डायलॉग था वहीं पे उसने वो यू वांट टू जस्ट टेल देम जॉन एक्चुअली उस एक्शन सीन में जॉन ने मुझे कहा कि सीन बहुत अच्छा है लेकिन एक वही सेविंग दिस औरत की रक्षा कर रहे कि मुझे कुछ एक्शन के अलावा एक इमोशन चाहिए या एक अच्छी बात चाहिए तो ऑन द स्पॉट अगर जॉन ने मुझे नहीं कहा होता तो मैं कभी ये डायलॉग जो है कि आज के बाद दुनिया का कोई भी मर्द ये ताना नहीं मारेगा कि तूने चूड़ियाँ पहनी है क्या ये कभी नहीं आता अगर जॉन ने मुझे इंस्पायर नहीं किया होता तो इट्स एक्चुअली हिज इमोशन व्हिच इज आई जस्ट मैनेज्ड टू पुट इट इन डायलॉग एंड पुट इट इन द फिल्म. इशिता योर एक्सपीरियंस ऑन दिस सीन. Aisha, sorry. Yeah, it's fantastic. I think whenever you see someone standing up for women, whether it's a woman on her own or a man for her, I think it always feels great. So I love that scene. It's one of my favorite scenes in the trailer, and that's why I told Milab. It's like, yeah, go for it. I liked it a lot. Hi, Manoj sir, आपके right में आलोक हैं. Sir, जब आप वर्दी पहनते हैं, तो उस समय क्या महसूस करते हैं और क्या feeling आती है जब वर्दी धारण कर लेते हैं? यार क्या है कि गलत समय में ये सवाल पूछा है क्योंकि अभी जो जाहिर सी बात है कि जो लोग हमारे इंटरनल सिक्योरिटी को 24 घंटे देख रहे हैं और उनकी वर्दी को पहनना जो है अपने आप में सौभाग्य की और गर्व की बात होती है लेकिन मेरे लिए ये हिंदुस्तान में बड़ी बात होती है कि आपने उसमें भी पुलिस वाला किया था और इसमें भी पुलिस वाला किया था. वर्दी पहनने वाला जो है वो ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है कि वो कहाँ से आता है उसका वो किस फैमिली से है उसका संस्कार क्या है उसकी परवरिश क्या है उसके वर्दी पहनने के पीछे क्या रीज़न है उसके पीछे की जर्नी क्या है ये मेरे लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण है. उसके बाद फिर वर्दी और उसके उसकी ड्यूटी या उसके एटमोसफेयर उस पर काम आदमी करता है लेकिन जब कैरेक्टर आदमी बनाता है तो इन सब पहले व्यक्ति पर ज़्यादा फोकस करता है वर्दी पर बाद. जॉन सर सच बोलना कितना आसान या मुश्किल होता है और कोई वाक्य अगर आप शेयर करना चाहें. सच बोलना बहुत मुश्किल होता है. या इट्स द टफेस्ट थिंग इन द वर्ल्ड और जितना भी हम कोशिश करें यू नो वी ऑलवेज फेल एट सम पॉइंट ऑफ द अदर बट आई थिंक इट्स ऑल्सो द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग क्योंकि जब भी आप सच बोलते हो देन आई थिंक अ लॉट ऑफ लोड इज टेकन ऑफ योर चेस्ट. बिकॉज 15th अगस्त को 3 फिल्में आ रही हैं तो हम 15 अगस्त को ही आने वाले हैं या तीनों प्रोड्यूसर्स आपस में बातचीत करके कुछ एक निष्कर्ष निकालना चाहेंगे या कमिंग ऑन 15th बाकी मुझे पता नहीं डेट अनाउंस की तो है. हाय मिलाप हाय हियर हियर लेफ्ट हाय लाइक द अदर डे वी हैड दिस चैट ऑन लाइक गोल्ड इज आल्सो कमिंग ऑन द सेम डे एंड यू टोल्ड मी दैट दैट्स दिस इज नॉट एग्जैक्टली अ पेट्रियोटिक फिल्म सो कैन यू थ्रो सम लाइट ऑन दिस सब्जेक्ट. No, this is a film, there is, as John said, a commercial film. There is patriotism, there is action, there is drama, there is music, there is dialogue bazi. And I wish Gold the best also and touch wood. May all, how many of our films come on that day, may all the films do well. May all the films do great business and be appreciated by people. John, on your right. Arun. डिफरेंट लुक में आप तो ये आपका किसी फिल्मों का लुक है या ये रॉ के लिए है रोमियो और वाल्टर के लिए
एंड दूसरा सवाल ये जॉन कि जिस तरह की आप फिल्में कर रहे हैं बैक टू बैक, नो डाउट कि बहुत ही हिट हो रही हैं, लोगों को पसंद भी आ रही है, आपने परमाणु की एंड देन उसके बाद अब आप सत्यमेव जयते कर रहे हैं, करप्शन मिटेगा इस तरह का मैसेज आप दे रहे हैं, लेकिन जो आपके दोस्त हैं अक्षय कुमार जी वो भी इस तरह की फिल्में करते हैं, तो आपको लगता है ना कि वो कुछ नाराज हो जाएंगे आपसे इस तरह की? आप जो है सच में आप ऐसे ही खड़े रहिएगा, जो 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 कहीं नहीं हो रहा है ना वो यहीं पे घटना घटित करके ही कहीं, जो भी किसी के दिमाग में नहीं हो रहा होगा ना वो सब कुछ बेचारे वो क्यों फंसा रहे हो, अच्छा खासा मौसम है, अच्छा अवसर है। आई थिंक सी अक्षय इज अ फ्रेंड और आई विश हिम द बेस्ट, और आई थिंक एज अ प्रोड्यूसर भूषण करेक्ट मी, निखिल करेक्ट मी, आई थिंक टू फिल्म्स कैन रिलीज ऑन द सेम डे, देयर आर इनफ स्क्रीन्स फॉर टू फिल्म्स टू रिलीज, दोनों बहुत ही अलग फिल्म है, डिफरेंट जॉनर्स, दे कैन रिलीज ऑन द सेम डे। भूषण जी आपसे जानना चाहूँगा, जैसा कि अभी अभी बात भी हुई कि 50 मिलियन सब्सक्राइबर, जैसा कि हमारे दोस्त ने बताया कि 500 सब्सक्राइबर के लिए लोग तरस जाते हैं, और आपने अपने डैडी के बाद जिस तरह से इसे कंटिन्यू रखा बल्कि इंडिया में नंबर वन पर रखा, तो वर्ल्ड वाइड जहाँ तक मेरा नॉलेज है दूसरे नंबर पर आपकी ऐसी कंपनी है जो कि 50 मिलियन सब्सक्राइबर है, क्या टेक होता आपका इस तरह? ये एक अच्छा कॉन्टेंट जो हमारी टीम पूरी लगी रहती है अच्छा कंटेंट बनाने में, इट डिपेंड्स ऑन दैट, और जिस तरीके से हमारा चैनल मैनेज होता है और उसमें हम हर रोज़ इतना कंटेंट डालते हैं, इट्स हार्ड वर्क ऑफ द टीम अलोंग विद मी, जिन्होंने इतनी मेहनत करके इतने हम गाने खुद के भी बनाते हैं अक्रॉस ऑल लैंग्वेजेस, इट्स नॉट ओनली हिंदी और बॉलीवुड, इट्स नॉन फिल्म पंजाबी एंड तमिल तेलुगु, एवरीथिंग वी गो ऑल अक्रॉस, and it's and the credit goes to my father who has given me such a great great catalog which plays the 60% of the part. Hi John, Abhishek here from in.com. Towards your left, hi. The trailer looks amazing. Continuing to the previous question, जैसे आप एक particular genre की film कर रहे हैं उसी तरह अक्षय भी करते जा रहे हैं, so can we say there's an internal in a healthy competition between you and Akshay, being the sons of India, जिस तरह की आप films कर रहे हैं अक्षय कर रहे हैं, internal healthy competition है दोनों के बीच में? I think I can speak for myself. I think I choose films depending on what I like in terms of scripts. So I enjoyed making Parmanu because I enjoyed that space a lot. I enjoy watching you know commercial films, which is why I am doing this film with Bhushan, Milap, Nikhil, everybody. उसके बाद I'm doing Raw, then I'm doing Batla House with Nikhil again, which is again a different space. So it depends on what you really enjoy doing at that point of time. So I think each actor is entitled to choose a certain script at a certain point of time. I think Akshay is doing comedy after this, so it depends on what you want to choose at that point of time. Hi, Shivangi. Just take two last questions. Sorry. Yeah. Hello. Hi. On your left, Shivangi Desai from Aajtak. मेरा सवाल जॉन और मनोज जी से है. वीडियो हमने देखा, ट्रेलर देखा, देश प्रेम के बारे में है, देशभक्ति के बारे में है. हाल ही में एक और वीडियो रिलीज किया गया है सर्जिकल स्ट्राइक का, अगर आप लोगों ने देखा हो, आप लोग उस पर क्या कहना चाहते हैं, या वो वीडियो देख जिस तरह इस वीडियो को देखने के बाद हमें बहुत अच्छा महसूस हुआ, वो वीडियो देखने के बाद आपके क्या विचार हैं? मैं टीवी नहीं देखता तो इसलिए मुझे हटा दीजिए. तो हम ये मानकर चले आपने सर्जिकल स्ट्राइक का वीडियो नहीं देखा. When was it just put on site? So we probably will see it after yesterday. Okay, I'm sorry then. I've not seen it yet. I'll see it. एक और सवाल. Hi. One last question. Thank you. करप्शन की बात फिल्म में दिखाई जा रही है. आप दोनों से एक सवाल. क्या जिंदगी में कभी ऐसा मौका आया है कि कहीं रिश्वत देनी पड़ी हो, या फिर कभी कोई ऐसी घटना घटी हो? So I think I come from. I mean, जिस तरीके से my father brought me up, it's very difficult for me. And I'm saying this on record, it's very difficult for me to get into any kind of bribery or any kind of this. और काफ़ी मुश्किल होता है हमारे लिए क्योंकि पिताजी आर्किटेक्ट है और वहाँ पे यू नो जस्ट जनरली इट्स वेरी डिफिकल्ट. लेकिन उन्होंने एक ही चीज़ कहा, बिकॉज व्हेन आई वाज इन द 8th स्टैंडर्ड ही वेंट कम्प्लीटली ब्रोक, वी हैड नो मनी, एंड ही सेड बेटा जो भी हो लाइफ में ना, डोंट चीट एनीबडी एंड डोंट हर्ट एनीबडी. सो आई थिंक वी फॉलो दैट वेरी सिंसियरली एंड आई एक्सपेक्ट that as role models, you know, everybody should follow that and not get into, I mean, respect your country, most important. Thank you.
Hi, thank you so much. Sandeep here from ANI. One last question. Hi, John. Bhaiya, namaskar. Sandeep baat kar raha hu, on your right. Yeah. John, मेरा सवाल ये है, जैसे शिवांगी ने कहा कि सर्जिकल स्ट्राइक का वीडियो आया हुआ है, पिछली आपकी जो फिल्में हैं वो परमाणु थी, वो एक सच्ची घटना से प्रेरित थी, साथ ही मनोज सर आपकी जो फिल्म थी अय्यारी, उसमें आपने फौजी का किरदार किया हुआ है। सवाल ये मन में आता है कि जो पेट्रियोटिज्म वाला फ्लेवर है वो बॉलीवुड में काफ़ी कुछ दिनों से छाया हुआ है, सर्जिकल स्ट्राइक का कल वीडियो रिलीज हो चुका है, तो क्या हम जॉन अब्राहम प्रोडक्शन से या क्या हम मनोज सर से ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आने वाले दिनों में अगर ऐसी फिल्में बनी तो जॉन अब्राहम उसमें काम करना चाहेंगे या उसमें एक्ट करना चाहेंगे, मनोज जी भी एक्ट करना चाहेंगे या नहीं? देखिए, कोई घटना जो है वो एक अलग विषय है, लेकिन जब फिल्म करने की बारी आती है तो स्क्रिप्ट और स्क्रिप्ट जो है वो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है, क्योंकि वैसे तो किसी भी घटना पे लोग कई तरीके की स्क्रिप्टें लिखी जाती हैं, लेकिन बहुत ही कम स्क्रिप्ट होती हैं जो आपका ध्यान आकर्षित करती हैं या आप वो इतनी ज़्यादा दमदार होती हैं कि आदमी उसको करने पे मजबूर हो जाए। तो कोई भी स्क्रिप्ट हो, अगर वो बहुत ज़्यादा दमदार है और घटना को और भी एनहांस कर रही है तो ज़रूर आदमी करना चाहेगा। हम तो एक्टिंग करने के लिए यहीं पे आए हूँ, अच्छी कहानी हो, अच्छी स्क्रिप्ट। कूल है, थैंक यू सो मच लेडीज एंड जेंटलमैन। वी गॉट टू रैप अप एंड इट्स